हेलो फ्रेंड्स, केरोल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं इस वीडियो के माध्यम से डाबर सीतोपलाद चूर्ण के बारे में बात करने वाले हैं। जानेंगे कि यह किस तरह का प्रोडक्ट है और इसके क्या क्या फ़ायदे हैं और इसको कैसे यूज में लेना है। तो इन सारी चीज़ों पे हम आपको अच्छे से जानकारी देंगे। अगर आपको अच्छे से जानकारी लेनी हो तो आप मेरे साथ वीडियो के अंत तक बने रहें ताकि आपको अच्छे से समझ में आ सके। तो वीडियो शुरू करने से पहले स्वास्थ्य के प्रति जागरूक रहने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल क्योरॉल और लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए इस बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। यह जो आप मेरे हाथों में देख पा रहे हैं यही है डाबर सीतोपलादी चूर्ण। यह सीतोपलादी चूर्ण क्या है इसके बारे में देखें तो सीतोपलादी चूर्ण मिश्री, चीनी, इलायची, हरी इलायची, दालचीनी, पिंपली, पाइपरलैंगम और अन्य कई घटकों से युक्त एक प्रभावी आयुर्वेदिक दवा है। यह पाचन और प्रतिरक्षा प्रणाली को संतुलित करने के साथ सांस लेने में दिक्कत, ब्रोंकियल स्थितियों के लिए सबसे ज़्यादा लाभकारी है। लेकिन लोग इस मेडिसिन को सबसे ज़्यादा उपयोग सर्दी, खांसी, जुकामों के लिए किया करते हैं। इस मेडिसिन को ले लेने के बाद 5 ग्राम घी प्लस 2.5 ग्राम शहद के साथ 2 से 4 ग्राम सीतोपलादी चूर्ण में मिला दें और मिला लेने के बाद उसको छोटे से गोली के आकारों में कर लें और फिर इसका आप सुबह शाम दोपहर इसका सेवन करें तो आपको सर्दी जुखाम जैसी समस्याओं में यह बहुत जल्द ही आपको फ़ायदा पहुंचाएगी। लेकिन यह जो डाबर सीतोपलादी चूर्ण है इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं, तो हम सभी फ़ायदों पे चर्चा करेंगे। लेकिन चर्चा करने से पहले हम सीतोपलादी चूर्ण के गुण के बारे में जानते हैं। पहला गुण, यह काशरोधक है। दूसरा, एंटी इन्फ्लेमेटरी है। तीसरा, एंटीवायरल है। चौथा, एंटीबैक्टीरियल है। पाँचवा, एंटी अल्सरोजेनिक है। छठा, ज्वरनाशक है। सातवां, कार्मिनेटिव है। आठवां, एक्सपेक्टोरेंट है। तो मिला जुला के इसके बहुत सारे गुण हैं, इसीलिए यह मेडिसिन बहुत सारी बीमारियों के लिए लाभकारी है। तो चलिए हम सभी चीज़ों के बारे में जानने का प्रयास करते हैं। गले में खराश का अगर आपको प्रॉब्लम हो तो यह चूर्ण बहुत ही फ़ायदेमंद आपके लिए साबित होगी, क्योंकि इसमें एंटी माइक्रोबियल और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण मौजूद होते हैं जो कि गले में खराश में यह कारगर साबित होते हैं। टॉन्सिलिटिस का इलाज में भी यह बहुत फ़ायदेमंद है। सीतोपलादी चूर्ण टॉन्सिल का प्रभावी रूप से इलाज करता है। गंधक रसायन, प्रवाल पिस्ती, लोकनाथ रस जैसी आयुर्वेदिक दवाओं के मेल से वायरल और जीवाणु संक्रमण को पूरी तरह से खत्म करती है, जो टॉन्सिलिटिस का मुख्य कारण है। क्षय रोग उपचार, माइकोबैक्टीरियल क्षय रोग का मुख्य कारण होता है। सीतोपलादी चूर्ण इस जीवाणु पर बैक्टीरियोस्टैटिक प्रभाव डालता है। यह संक्रमण के शुरुआती चरण में ही लक्षणों को राहत देने में सहायक होता है। सीतोपलादी चूर्ण जब अन्य दवाओं के साथ मिलाकर लिया जाए तो थकान, भूख की कमी, रात को पसीना आना जैसे लक्षणों से छुटकारा दिला सकता है, क्योंकि सीतोपलादी चूर्ण टाइफाइड बुखार के बाद होने वाली कमजोरी और शारीरिक अक्षमता का इलाज करता है। यह ताकत प्रदान करके पदार्थों को बाहर निकालने और शरीर के मेटाबॉलिज्म को नियंत्रित करता है। यह सीतोपलादी चूर्ण अस्थमा के उपचार में भी बहुत कारगर है। सीतोपलादी चूर्ण का खुराक के बारे में बात करें, बच्चे 500 से 1000 mg दिन में 2 बार लें। वयस्क 2 से 4 ग्राम दिन में 2 बार लें। अधिकतम खुराक 12 ग्राम प्रतिदिन है। आप इस मेडिसिन को 12 ग्राम से ज़्यादा इस मेडिसिन को आप एक दिन में नहीं ले सकते हैं, क्योंकि यह आपके लिए नुकसानदायक हो सकता है।
तो चलिए हम इसके प्राइस और एक्सपायरी डेट के बारे में और कंपोजिशन के बारे में जान लेते हैं। तो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, इस डब्बे का नेट वेट 30 mg यानी 30 ग्राम है और इसकी MRP 60 रुपीज़ यानी 60 रुपये इसकी MRP है। आप इसे खरीदना चाहें तो आप किसी भी मेडिसिन स्टोर से आप इसे खरीद सकते हैं, या आप घर बैठे आप ऑनलाइन खरीदना चाहें तो आप अमेजन इंडिया या flipkart.com से भी आप घर बैठे इस मेडिसिन को आप मंगवा सकते हैं। और इसकी एक्सपायरी डेट के बारे में बात करें तो इसकी एक्सपायरी डेट लगभग 2 साल है, यानी मैन्युफैक्चरिंग डेट से आप 2 साल तक इस मेडिसिन को आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैंने इस वीडियो के माध्यम से आपको सीतोप्लादी चूर्ण के बहुत सारे फ़ायदे के बारे में जानकारी देने का प्रयास किया। मुझे उम्मीद है कि यह वीडियो आपको पसंद आई होगी। फ़िलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें, क्योंकि मैं इसी तरह से हेयर से रिलेटेड वीडियो बहुत सारे लाता हूँ। तो चलिए फिर मिलते हैं इसी तरह के वीडियो के साथ।